बार बार छींक आना, नाक बहना और खांसी की समस्या से परेशान है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी दवा के बारे में बताने वाला हूं जिसको अगर आपने यूज कर लिया तो आपकी सभी समस्याएं ठीक हो सकती हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं लियोसिट्राल MASR टैबलेट्स के बारे में। इस टैबलेट्स में आपको 3 इंग्रेडिएंट्स देखने को मिलते हैं। पहली लियोसिट्राजिन जो कि एलर्जी को कम करता है और दूसरी मंटलुकाश जो कि सांस की एलर्जी को कंट्रोल करता है। तीसरी होती है एम्ब्रोक्सिल जो कि बलगम निकालने में मदद करता है। मतलब ये दवा आपके एलर्जी, खांसी और बलगम तीनों को काम आती है यह मेडिसिन। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस मेडिसिन को आपको कैसे लेना है। तो देखिए आमतौर पर आप इसे दिन में एक बार ले सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह से आप इसे बिल्कुल ना लें। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, कमेंट में लिखो एलर्जी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को सही जानकारी मिल सके। चलिए मिलते हैं, तब तक के लिए चैनल को फॉलो कर लें। धन्यवाद।